नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आप सबका रैट इन्फो वीज में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए जानकारी लेकर आई हूँ चेन्नई एगमोर सेलम सुपरफास्ट एक्सप्रेस ट्रेन के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन बटन पर क्लिक जरूर करें। और अगर आप चाहते हैं कि मैं आपकी कोई पसंद की वीडियो बनाऊँ तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। दोस्तों, यह ट्रेन चेन्नई एगमोर से सेलम जंक्शन तक चलती है। इस ट्रेन का नंबर है 11063। यह ट्रेन 6 घंटे 40 मिनट में अपनी दूरी कवर करती है। टोटल दूरी जो ये ट्रेन कवर करती है वो है 352 किलोमीटर। इस ट्रेन की एवरेज स्पीड है 55 किलोमीटर पर आवर और इसके तकरीबन 14 स्टेशन हैं। यह डेली ट्रेन है दोस्तों, हफ्ते की सारे दिन चलती है। अब बात करते हैं इसके टिकट किराए की। इसमें एसी फर्स्ट क्लास, एसी सेकंड टायर, एसी थर्ड टायर, स्लीपर क्लास एंड रिजर्व्ड जनरल डिब्बे अवेलेबल हैं। एसी फर्स्ट क्लास का किराया है 1530 रुपये, एसी सेकंड टायर का किराया है 915 रुपये, एसी थर्ड टायर का किराया है 655 रुपये, स्लीपर क्लास का किराया है 255 रुपये, अनरिजर्व्ड जनरल डिब्बे का किराया है 131 रुपये। ये अपडेटेड किराया नहीं है दोस्तों। अपडेटेड किराया जानने के लिए आप किसी भी रेलवे की वेबसाइट पर जाकर एक बार जरूर कंफर्म कर लें। चलिए दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं इसके टाइम टेबल और स्टेशनों के बारे में। यह ट्रेन चेन्नई एगमोर से रोजाना रात के 10:45 पर 9 नंबर प्लेटफॉर्म से रवाना होती है। अगला इसका स्टेशन आता है तांबरम, जहां पर ये रात के 11:14 पर पहुंचती है और 1 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसका अगला स्टेशन आता है चेंगलपट्टू जंक्शन, जहां पर ये रात के 11:43 पर पहुंचती है और 2 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। अगला इसका स्टेशन आता है मेलम रुवतूर, जहाँ पर ये रात के 12:09 पर पहुँचती है और 1 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। अगला इसका स्टेशन आता है वर्नम, जहाँ पर ये रात के 12:34 पर पहुँचती है और 1 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। अगला इसका स्टेशन आता है विल्लुपुरम जंक्शन, जहाँ पर ये रात के 1:10 पर पहुँचती है और 2 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसका अगला स्टेशन आता है वृंदाचलम जंक्शन, जहाँ पर ये रात के 2:05 पर पहुँचती है और 10 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसका अगला स्टेशन आता है दोस्तों चिन्नसेलम, जहाँ पर ये रात के 3:04 पर पहुँचती है और 1 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। अगला इसका स्टेशन आता है आतूर, जहाँ पर ये रात के 3:29 पर पहुँचती है और 1 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसके बाद ये अपने अगले स्टेशन एतापुर रोड पर पहुंचती है रात के 3:44 पर और 1 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। अगला इसका स्टेशन आता है वालपाड़ी गेट हॉल्ट, जहां पर ये 3:54 पर पहुंचती है और 1 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। अगला इसका स्टेशन आता है अयोध्यापट्टनम, जहाँ पर ये सुबह के 4:14 पर पहुँचती है और 1 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसके बाद ये अपने अगले स्टेशन सेलम टाउन पर पहुँचती है 4:29 पर सुबह और 1 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। आखिरी इसका स्टेशन आता है सेलम जंक्शन, जहाँ पर ये सुबह के 5:05 पर पहुँचती है और 1 नंबर प्लेटफॉर्म पर जाकर अपनी यात्रा समाप्त कर लेती है। इसी के साथ इस ट्रेन की वीडियो की जानकारी समाप्त होती है दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।